नमस्कार मु मिली आपण समस्त को होम फूड चैनल को बहुत बहुत स्वागत। आज मैं आपण मानन पे होममेड कप ड्रॉप बा स्ट्रेप्सिल रो रेसिपी नहीं के आसी छी। ई वीडियो देखला परे आपण माने मार्केट रो केबे विक्स चॉकलेट बा स्ट्रेप्सिल्स किनिबेनी। ई कप ड्रॉप खाइला परे ठंडा काश तंटी दरज काहाकू भी होबनी, जोटा कि सीजन चेंज बेले बड़रू छोट समस्त को होता है। आ एटा बनेबा बहुत ही सहज। चलंतु एबे वीडियो स्टार्ट करबा। मैं गैस पर गोटे ससपैन बसाऊँगी, से 2 कप पानी दूची। मु जो कप्रे पानी मापिकी नहीं से कप्रे चीनी मापिकी नेबी। पानी दे सारापर से 8 ରୁ 10टा लवंग दूची, 2टा तेजपत्र, 8 ରୁ 10टा तुलसी पत्र, गोटे तुलसी फूल दूची आ गोटे डालचीनी दूची। ये सब को मिसई सारापर मु फुटापी छाड़देवी। जो फुटा स्टार्ट हम मु गैस फ्लेम को लो करके 5 ରୁ 7 मिनिट फुटेबी, जमती सब औषधीय गुण आ फ्लेवर ये पानी रे आसीजिवो। यही सबुरे आमर रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ेबारे बा इम्यूनिटी पावर को स्ट्रॉन्ग करेबारे साहाय्य करता है, जो कि आम निजको कौन से भाइरस किंबा इन्फेक्शन रू बचाई परिबा। एबे तो जानिथिबे पूरा विश्व रे भाइरस रो मात्रा केते बढ़िबारे लागी छी। से भाइरस रो निजको बचाया पे निजर इम्यूनिटी पावर को स्ट्रॉन्ग करंतु आ सुस्थ रहंतु आ निजको हाइजीन रखंतु। काढ़ा जमती बनाओ आपको भी सेमिति ही बनेबा, किंतु आमे आपको चॉकलेट रो आकार देबा, जोटा कि छोट छुआ भी खाई परिबे। जेते बेले भी आपण घरे क्या ठंडा कफ तंटी दरज सुखिला काश होची, आपण एई चॉकलेट को आराम से बहुत ही कम टाइम रे बनै परिबे। खास करके छोट छुआ मन को काढ़ा बने की देथिले से माने जमा भी पी न थांती, किंतु एमती बने की देले से माने बहुत ही खुशी रे खाई देबे। आर टेस्ट बहुत ही बढ़िया, जेमती मार्केट रे विक्स चॉकलेट आ स्ट्रेप्सिल्स आसे पूरा सेही भलिया ही टेस्ट। आपण माने ई वीडियो देखला परे निश्चय थरे घरे बने की देखंतु। ये 5-7 मिनिट फुटिला परे मु जो सामग्री पकईली सबको छाणी की बाहर करदेली। आउ ये 2 कप पानी पूरा सीझी की 1 कप हो जाइए। एबे से 1.5 कप चीनी दूची। चीनी दे सारा पर से 2 पिंच खंडे लुण देवी। लुण देले बहुत भल टेस्ट भी आसो। ता सहित जो तंटी दरज रे भी लुण बहुत ही फायदा करता है। जदि आपण तंटी दरज होची किंबा सुखिला काश कि कफ होईची, आपण लुण पानी रे भी गार्गल करि परिबे, बहुत ही आराम लागिबो। तापर ये देखो गोटे लेंबूर रस को दूची। लेंबू रस दे सारापर ये 1/4 टीस्पून गोलमरीच गुंड दूची। ये आप फ्रेश गोलमरीच गुंड देवे ताले बहुत भल फायदा हम। तापर गोटे चामच माने गोटे टीस्पून ये अदा पाउडर दूची, जोटा कि आम शुंठी बोली कही था। जदि आपण पाखे सेटा नथिबो आपण फ्रेश अदा को माने ग्राइंड करके ता जूस बाहर करके दे परिबे। जदि फ्रेश अदार रस दउचंती ताले आपण 2 बड़ चामच रस देबे। तापर एठी देखंतु 2 बड़ चामच मु महू दूची। एबे आकु भल से मिसई देबी आ लो फ्लेम रे 10 ରୁ 12 मिनिट जे फुटिबा पई छाडी देबी। जेबे जे एटा फुटी फुटी पूरा माने मोटा बा ठीक हे जाइनी बा पूरा गाढ़ा हे जाइनी, सेबे जे आकु फुटेबा। देखो 6-7 मिनिट हो गलानी आपको फुटेबार। एबे आउ 5 मिनिट खंडे फुटेले एटा रेडी हो। ये आप देखिपे ये टे थिक हाँक लगे। एबे आपको कंटिन्यूसली गोलौथिबे, एटा बहुत ही जल्दी आहरी थिक हाँक लगिबो। ये देखो चामच बुड़ेला परे चामच रे गोटे कोटीटा आस जाउची, ता माने जानिबे कि एटा रेडी हो गलानी। मु एटी गैस को बंद कर दूची। ये आपन को लगुव ये टे लिक्विड अच्छी, जो ये टे ठंडा हाँक लगे यहाँ आहरी थिक हाँक लगे, माने आहरी गाढ़ा हो। देखी ये टे ठंडा है केते गाढ़ा होची। सिरप हल्का ठंडा हवा भितर मुझे गोटे बटर पेपर नौची। जदि आपण पाखे बटर पेपर नथिबो आपण स्टील प्लेट को घी रे ग्रीस करके से भी ये चॉकलेट को बनै परिबे। एठी देखंतु एटा केते मोटा हवा को लागिची। आपको पूरा ठंडा करेनि, ना पूरा ठंडा हो गले एटा पूरा सेट हो माने पूरा बसी जिवो। हल्का ठंडा होला परे ये प्रोसेस को स्टार्ट कर देबे। इठी मो आधा चामच देकी गोटे गोटे छोट छोट चॉकलेट बनी दूची। जदि आप बड़ साइज रो बनिया चाहते ताले आउ टिके अधिका अधिका ये सिरप को देबे। एमिति करके सब चॉकलेट को बनै देबे। बनै सारा पर आपको ठंडा हवा को छाड़ी देबे। जते जे एटा पूरा भल से सेट हो जाइनी सेते जे आपण को एमिति खोला हवा रे छाड़ी देबे। ये मो सब कप ड्रॉप को बनी सारे। ये आप देखिपे केते बढ़िया कलर आसी, जमती विक्स चॉकलेट रो कलर आसे पूरा सेमती ही आसी। एबे आमे आपको पूरा ठंडा हवा को छाड़ देबा, जेबे जे एटा पूरा सेट होके हार्ड हो जाइनी। एठी एटा पूरा सेट हो जाइछि। एबे ऊपर किसी चीनी गुंड दे दूची। चीनी गुंड दबा द्वारा यहाँ परस्पर सहित लगनी आ गोटा गोटा होगी रहिबो।
जेहेतु आम यहाँ बटर पेपर करछु एटा बहुत ही इजिली बाहरी जीवो। मुझे आपको बाहर करके देखी केते इजिली यहाँ बटर पेपर छाड़ी जीवो। एटी देखंतु एटी हमर होममेड कप ड्रॉप रेडी हो जाइए। एटा खाइबा को बहुत ही बढ़िया लगी थाए। आपण आपको डेली भी चाहिए खाई परिबे। एटा देह पे बहुत ही हेल्दी। ठंडा काश ठीक हवा छड़ा ये बहुत सारा हेल्थ बेनिफिट भी रही। जदि आपण पार्टीर स्वाद पलि थो ये चॉकलेट खाइबा द्वारा सेटा पुणी थे ठीक हो। एटी होममेड कप ड्रॉप रेडी हो आपको भल भाव में चीनी रे कोटेड कर दीची। एबे आपको एयर टाइट कंटेनर रे भरिकी 3 ରୁ 4 मास जाए रखिपारे जब आपको इच्छा आपको खाईपारे। आशा करुँची आज रेसिपी आपण को पसंद आसो। जदि पसंद आसो वीडियो को लाइक और शेयर कर दिंतु। जदि एबे जे चैनल को सब्सक्राइब करना तेज सब्सक्राइब कर दिंतु। थैंक यू।